नमस्कार दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं नोवामक्स कैप्सूल 250 का बारे में। ये नोवामक्स 250 mg कैप्सूल क्या है, कब और क्यों दिया जाता है, वो भी हम बताएंगे। तब तक मेरे चैनल पर बने रहें। तो दोस्तों, नोवामक्स 250 mg कैप्सूल एक एंटीबायोटिक दवा है जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन में दिया जाता है। इसका उपयोग घाव, फोड़ा, फुंसी, निमोनिया, सर्दी, खांसी, टाइफाइड ये में दिया जाता है। तो दोस्तों, कैसा लगा मेरे वीडियो दोस्तों, कमेंट में बताइएगा। धन्यवाद।